तो जी वेलकम है आपका मेरी नई वीडियो में। इसमें हम देख रहे हैं कि मैं भी इसकी सर्विस करा के आया हूँ अपने बाइक की। टोटल 6200 कुछ किलोमीटर पे तीसरी सर्विस थी, फ्री सर्विस, जिसमें सर्विस चार्ज नहीं लगा। तो मुझे इसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट थी। एक तो इंजन ऑयल चेंज हुआ है इसका, और इसके अगले डिस्पैड चेंज हुआ है। सोचिए कितने के डिस्पैड होंगे इसके। होंडा लीवो के 100 सीसी बाइक के कंपनी से 1100 रुपये के डिस्पैड इसके उसने बताया शोरूम वालों ने। हालांकि मेरी अपाची के भी इतने के नहीं आते हैं। किसी भारी बाइक के 200 सीसी की बाइक के अगर लेंगे तो भी उसके भी इतने के नहीं आते हैं। 1100 रुपये का डिस्पैड सोच के मैं तो हिल गया पूरा कि 100 सीसी की बाइक के 110 सीसी की बाइक के इतने महंगे डिस्पैड कैसे आ सकते हैं। क्या छोड़िए, बाकी फिर मैंने उससे बोला कि आप निकाल लो इसमें से डिस्पैड। तो कुछ बहस हुई, बातचीत हुई। उसके बाद उन्होंने इसमें डिस्काउंट करके 550 रुपये का डिस्पैड करा। फिर भी 550 के डिस्पैड भी काफ़ी महंगे 100 सीसी की बाइक के लिए। बाकी इसमें मैंने एक चीज़ लगवाई है, आपको दिखाना चाहता हूँ। मैंने इसमें हैंडल बार लगवाया है फॉर हैंडल बैलेंसिंग। पिछले ब्रेक भी उन्होंने क्लीन नहीं करे। और इसमें सर्विस का खर्चा आया, तीसरी सर्विस का जो खर्चा आया टोटल वो आया 1000 रुपये, 998 रुपये। 325 रुपये का इंजन ऑयल, 400 कुछ रुपये का डिस्पैड। अल्लाह सही से काम ही नहीं करते हैं, ये खुला पड़ा है।